मतलब उनका के है पैसा यूज है के कहीं केस हो कीजिए हम बच्चे करते हो आवाज आ रही है तो कहीं बैठे हुए तो वापस एक दूसरे को लेन देन करो फिर यारी करा वारी करा यारी वारी घुमाओ चली सही बैठी गई देखा ना इसके बाद रोटी करना आ गया वार्निंग में ना रोटी वाले वही दिन मिलेगा आजकल बहुत बिजी हैं छोड़ो मगज हमारी से इतना दूर ले रहा है सही रहा फ्री है जो करता कर आपका फोन दे रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं तो का बता रहे हैं ना दस मतलब पैसा देखे मतलब पैसा आवे ना यहाँ अकेले बैठे पर ना गए सीखे हवे नाम से कागज सीखे तो कहाँ से यहाँ कहीं अकेले है कि सिखा वाला है ना राजन से बतिया हम तो हुआ के बाटे नाला से बारह हम बाटे लेकिन नाला से बारह रखिए ना कहीं यहाँ रखिए तो आगे न हो पाए अकेले बाटे हम फिर जितना तुझे हो जाना चाहो उतना करिए और का हमारा माए करे हम बात की हैं बैंक वाले बैंक वाला अब एक आध नहीं सीए काम के सीए किए करिए 2 साल 2 साल अब दे कुछ देना न तो का छोड़े हाँ न तो का छोड़ो न करेगा आई कारण नहीं 6 महीने के बाद हम गए लब्बा मारे तो ये करे अपन देख के देखिए पहले हुआ पूरे पर पड़े या शादी करेगा तो या शादी का सबसे अच्छा तरीका है बैंक का वो पगारों टाइम बचे अभी बार 6-7 नहीं है लेकिन बैंक से हो जाए बहुत सारा जॉब मिल जाए एक बार बैंक में घुस गया ना दूसरे बैंक जॉब मिल जाए उन्होंने करा था कराएगी तो कल बात करेंगे उसमें रिपोर्ट देता होता है ना 8 दिन में बात नहीं करता हाँ नौकरी मतलब क्यों हाथ ना डाला हाथ डाले तब भी काम कर